बंद कर दो। तो भैया आप सभी को पहले दिल से राम राम। मैं मुकेश चंद्रकोट, नोएडा, भारत से। तो गाड़ी है ब्रेजा, 2021 का मॉडल है, पेट्रोल वर्जन है। अभी 50,000 किलोमीटर चली है और इंजन के अंदर साउंड है। तो साउंड तो मेरे को काफ़ी देर हो गया नोटिस करते हुए। तो मुझे जो लग रहा है, और ऐसा साउंड आता है कब, जब कनेक्टिंग रॉड बेंड हो जाते हैं। अभी इंजन 50,000 किलोमीटर चली हुई है, बहुत ज़्यादा नहीं चली है, फिर भी कनेक्टिंग रॉड बेंड है ऐसा मुझे लग रहा है। और आवाज़ से भी लग रहा है कि कनेक्टिंग रोड ही बेंड है और पिस्टन बज रहे हैं कनेक्टिंग रोड बेंड की वजह से। फिर भी एक बार टैपिट को चेक करते हुए चलेंगे एक सिरे से। कनेक्टिंग रोड ही बेंड है, पर हम लोग एक सिरे से चलेंगे। हो सकता कुछ और हो, कनेक्टिंग रोड ना हो के कुछ और ही हो, तो टैपिट भी हो सकते हैं। कनेक्टिंग रोड दो है, मतलब मेन कनेक्टिंग रोड इसके बेंड है। अब बेंड ही निकल गया कनेक्टिंग रोड, तो देखेंगे कि क्यों बेंड हुआ, या फिर कुछ और निकला तो भी देखेंगे कि 50,000 किलोमीटर पे ही ऐसा प्रॉब्लम क्यों आया। बंद करो। एक बार स्पार्क प्लग चेक कराओ, देखते हैं कि कौन सा स्पार्क प्लग कौन से सिलेंडर का। मुझे 4 नंबर में डाउट जा रहा है और 3 नंबर में डाउट जा रहा है कि ये 4 नंबर 3 नंबर का कनेक्टिंग रोड बेंड है क्या। एक बार स्पार्क प्लग चेक कराओ जरा। 1 नंबर 2 3 4, ये 4 सिलेंडर का 4 प्लग है, पर सिलेंडरों से नहीं पता पड़ रही है बिल्कुल भी कि कुछ अंदर दिक्कत है। ना ही केबिन के अंदर कोई आवाज़ है, बस बाहर नॉइज है, और इस बाहर नॉइज की वजह है बस। तो 4 नंबर 3 नंबर डाउट जा रहा था। एक बार कंप्रेशन टेस्ट करते हैं, उससे पता पड़ जाएगी। चलो बस। तो यानी कि ये 7 PSI के आसपास जा रहा है, जो 7 बहुत ही ज़्यादा कम है। 4 नंबर सिलेंडर का मैं चेक कर रहा हूँ। एक बार 3 नंबर सिलेंडर का लगाओ, जिससे पता पड़ जाए। 2 नंबर सिलेंडर में मैंने लगाया हूँ, 3 नंबर इसलिए नहीं लगाया, हो सकता है 3 नंबर भी बेंड हो, क्योंकि 4 नंबर 3 नंबर मुझे डाउट है। तो 4 नंबर तो दिख रहा है कि बेंड है, क्या 3 नंबर भी बेंड है कि नहीं, इसलिए मैंने 2 नंबर और 1 नंबर जो फ्रेश है उसको मैं लिया हूँ। चलो स्टार्ट। बस ये कम से कम 8 PSI के आसपास पहुंचा है, ठीक है। वो 7 PSI, इससे पता पड़ रहा है कि ये कनेक्टिंग रोड बेंड है। अब हमें और कुछ चेक करने की ज़रूरत नहीं है। हमारा जो गेस था, डाउट था कनेक्टिंग रोड बेंड का, वो क्लियर होता हुआ नज़र आ रहा है यहाँ। फिर भी तुम एक बार टैपिट को चेक कर लो, क्योंकि देखो किसी कस्टमर का पैसे ख़राब ना जाए। एक्सपीरियंस तजुर्बा अपनी जगह है, ग्राउंड पे एक एक चीज़ चेक करके फिजिकल टेस्ट करना अपनी जगह है। तो अब कंप्लीट इंजन को उतार लो भाई। तो ये इंजन भाई निकाल दिया हमने बाहर। निकालो, हटाओ। देखो टैपिट वेपिट कोई लूज तो नहीं है, चैन वैन तो लूज नहीं है, चैन ठीक है, ठीक है। इसमें बगल वाले में बिल्कुल टैपिट सारे सही हैं, 0 है। टैपिट का पंगा नहीं है, वही है कनेक्टिंग रोड ही। चलो बस। आप देखो कितना नीचे है ये। अब ऐसे पता लगा लो पिस्टन कितना नीचे है। ये पिस्टन बराबर है, देख रहे हो ना। ये पिस्टन कितना नीचे है, ये है जी, ये फॉल्ट है। क्या सारे हैं और भी है। 4 नंबर में जो डाउट था वो, ये ठीक है, ये बराबर है, ये दोनों ठीक हैं। बस खाली क्या है, ये वाला डाउन है, कनेक्टिंग रोड बेंड है। बस इसके बराबर ये भी होना चाहिए, लेकिन ये देखो कितना, एक 5 के सिक्के के बराबर गैप है। तो एक इतनी मोटी जो वार्सल है, इतना बेंड हुआ है कि अभी देखो ये वार्सल जो है ना, देख रहे हो ना, बराबर है। अभी हालांकि वार्सल भी नीचे है इसमें, और यहीं पीछे आओ, ये देखो वार्सल ऊपर है, देख रहे हो ना। ये वार्सल, ये पिस्टन देख रहे हो, ये कहानी है। मतलब ये सही है 1 नंबर। 4 नंबर का ये देखो, समझ में आ गया पिस्टन का कितना डाउन है। तो थोड़ा सा ही पिस्टन है, ये डाउन है, बस इतना ही आवाज़ है, और कोई आवाज़ नहीं है। बस इतना सा ही छोटा सा एक वार्सल के बराबर बेंड है, ये बराबर है, ठीक है। अब यहाँ दिखाओ, ये देखो डाउन हो गया। इसके लिए मैं कितना, 1
1 2 3 गेज और मिलाता हूँ मोटा मोटा, अब जाके बराबर हुआ है। ठीक है, 3 गेज 2 62 63,000 ये 63,000 ये वाला डाउन है कनेक्टिंग रोड। 63,000 बहुत होता है। 63,000 भाई साहब 20,000 तक हो तो कोई दिक्कत नहीं है, 63,000 तो बहुत ज़्यादा है। फिर गाड़ी कभी भी कनेक्टिंग रोड टूट जाए और कहानी ख़राब हो जाए, पूरा ब्लॉक व्लॉक फट जाएगा। अब पिस्टन निकालो ज़रा, क्योंकि देख के पता नहीं पड़ेगा, जो मेजरमेंट है यही है बस। 1 नंबर इधर से 1 2 3 4, तो 2 नंबर ऑलरेडी डाउन था पहले से ही किसी कारण बस। इसका कारण वाल हो सकते हैं, गाइड सीट और सील हो सकता है, लेकिन ये नहीं है, कनेक्टिंग रोड की वजह से नहीं है। कनेक्टिंग रोड बेंड था 4 नंबर का, अभी बेंड है। ठीक है जी, तो ये अभी यहाँ कंबर्सन से देख रहे हो लग ही नहीं रहा, इसलिए गाड़ी में कोई मिसफायर नहीं था, कोई मिसिंग नहीं थी, जिससे कन्फर्म हो पाएगी ये सिलेंडर में पंगा है जी। बहुत माइनर था। अभी खुलवा रहे हैं हम फटाफट, जब तक वो निकलवा रहे हैं इसके पिस्टन। तो भैया सिर्फ और सिर्फ 4 नंबर बेंड हुआ है। 3 नंबर कंप्यूटर पे लगाएंगे तो पता चलेगा 3 2 1 में कोई और बेंड तो नहीं है। फिलहाल के लिए 4 नंबर बेंड दिख रहा है, देख रहे हैं ना, पूरा बेंड दिख रहा है। और बेंड हो ही गया है, इसकी वजह से पिस्टन थोड़े छोटे हो गए साइज में, जैसे अभी भी साइड में थोड़े छोटे से हैं। ठीक है, ये देखो इसका सेंटर करेंगे तो इधर टेढ़ा हो जाएगा, तो इस तरीके से टेढ़ा हो गया है कनेक्टिंग रोड। तो अभी कनेक्टिंग रोड का फॉल्ट था, जिसकी वजह से छोटा छोटा आवाज़ आ रहा था। अब इसमें पैसा लगाते, अल्टरनेटर बदलते, पावर स्टीयरिंग बदलते, मतलब 20-30 हज़ार रुपये लग जाता, लेकिन फॉल्ट नहीं मिल पाता, क्योंकि बहुत माइनर आवाज़ था और वो कानों में चुभता था, है कि नहीं है। अब कैसे हुआ, तो बात किए कस्टमर से तो पता चला कि यार ये गाड़ी काफ़ी दिन पहले पानी में चली गई थी और पानी में बंद नहीं हुई है गाड़ी। फ्लाईओवर के नीचे से निकाल रहे थे, वहाँ पानी भरा हुआ था, गाड़ी तो निकल गई और गाड़ी भी काफ़ी चला दी है, कम से कम 700 किलोमीटर तक चला दी है। कोई प्रॉब्लम ऐसा दिख नहीं रहा था इनको। फिर ये सर्विस कराने के लिए लेके गए, जब बोर्डनट खोला तो फिर आवाज़ ही आवाज़। तब इनको हुआ नोटिस कि भाई यार ये तो आवाज़ आ रहा है। तो चूँकि पानी में गया हुआ पहले का, भी दिमाग से उतर गया ये सब बातें, भाई कि आवाज़ क्यों आ रहा है। अब आवाज़ के चक्कर में देखे तो कनेक्टिंग रोड बेंड है कि नहीं है। तो ये होता है, पानी में निकालो टायर से नीचे का मेरा एक वीडियो है, पानी में कैसे चलाना है, कितने पानी में चला सकते हैं, उसका वीडियो का लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, और याद से ज़रूर देख लेना, क्योंकि फ़ायदेमंद की चीज़ें हो जाती है। ऐसे इंजन फिर नहीं खुलता है, क्योंकि उसमें नॉलेज की चीज़ें दिए हुए होते हैं। अब इसका इंजन ओवरऑल करने वाले हैं, पूरा साफ़ सफाई बढ़िया से, कनेक्टिंग रोड बदलेंगे, ठीक है, और एक सिरे से ओवरऑल करेंगे हम इसी इंजन को। ये है चैम्बर, टाइमिंग प्लेट, हेड है, ये पूरा ब्लॉक है जिसको माजेंगे बहुत बेहतरीन करके, धुलाई। गियर बहुत अच्छे से, इसकी भी मजाई होगी। ये गियर पूरा बढ़िया से धुल गया। पिस्टन हमारे सही थे, पिस्टन को हमने रहने दिए, खाली कनेक्टिंग रोड बेंड था, ये वाला कनेक्टिंग रोड बेंड था, डलवा दी कनेक्टिंग रोड। एक तो कनेक्टिंग रोड, पिस्टन रिंग, ठीक है, और एक ये हेड गैस्केट, हेड का वाल वोल का, सीट वीट का, ये सब का, ठीक है। हेड भी बिल्कुल पन्नी पैक है, तो अभी इसको खोलेंगे बाद में, पहले इसको फिट कर लेंगे तब। स्टैंडर्ड का थर्स वार्सल,
देखो भाई, घुमाओ, मजा आ गया हैं? ये बात है, बस बस मजा आ गया, बस बस बस, बहुत बढ़िया, खूबसूरत, मजा आ गया, ये बात है। चलो अभी इंजन को सीधा करने के लिए और ये चैम्बर को हम लगा रहे हैं ताकि इंजन सीधा हो जाएगा, जिससे हम हेड कस लेंगे, टाइमिंग कर लेंगे, तब दोबारा से लास्ट में ये हम कसेंगे इसके चैम्बर को। पिस्टन ठोक दिए, ये खड़ा कर दी, बस चारों तरफ से बिल्कुल साफ सफाई टकाटक। ये बात है, पूरा इंजन कंप्लीट। चलाने में टाइमिंग चेन को फिट कर रहे हैं। एक डिस्कलर यहाँ डाल दिए और दूसरा डिस्कलर इस पे डाल दिए। नीचे की ये टाइमिंग है, ठीक है, डिस्कलर मिला दिया। अब अरे वाह, मजा आ गया, ये आए है मजा आ गया भाई साहब इंजन के अंदर। टाइमिंग से हमारा बिल्कुल 0-0 हो गई, ठीक है जी। बिल्कुल नीट एंड क्लीन, मजा आ गया। ये बात बहुत मेहनत है, ऐसा ये दिखता है बस कि आसान है, लेकिन आसान नहीं होता है। ये बात है। बोल्ट दे दो भाई, बोल्ट दो, बोल्ट। कोई बात नहीं, ये बात है, ये बात है। बहुत सारे कस्टमर मेरे पास काम अच्छा, हाँ, कहीं नहीं जाने की, 2-3 लाख तक। सर्विस में ही तो लापरवाही होती है तो इंजन ख़त्म होता है। सर्विस टाइम टू टेबल हो तो कोई टेंशन ही नहीं है गाड़ी का। और खासकर इंजन ऑयल मिलता रहे बढ़िया तो कोई टेंशन नहीं है। इंजन ऑयल ही तो थका हुआ लोग डाल देते हैं, फिर इंजन का नाश। में क्या है, बहुत सारी चीजें देखता भी मैकेनिक लीकेज तो नहीं है, कुछ तो नहीं है। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, रेटर चौक तो नहीं है, पता नहीं। बिल्कुल बिल्कुल, मज़ा आ जाना चाहिए। वह सारे बोल्ट नीचे से टाइट कर लो बढ़िया करके भैया। थ्रोटल बॉडी लग गई, एल्बो लग गया, पाइपलाइन लग गई, इस इग्निशन कॉइल लग गया, ये सारे लग गया। इधर से अल्टरनेटर लग रहा है। ये थ्रोटल बॉडी बांध दिए। अब इंजन हमारा कंप्लीट हो गया, चारों तरफ से चढ़ने को तैयार हो गया, ठीक है जी। और ये ऑयल फिल्टर लगाएंगे मारुति का, एक इंजन ऑयल डालेंगे, 5W30, ये गियर ऑयल, ठीक है जी। इतना लगाएंगे, अब चढ़ाएंगे इंजन को। अरे कवर हटाओ, ये हाँ ये बात है। तो ये एनजीके का गलत ये मेंटेन करके और ये लगाओ दो जरा स्पार्क प्लग, गाड़ी में मज़ा ही आ जाए। ये लो पकड़ो, प्लग चारों लगा दिए हैं, ठीक है। और गाड़ी हमारी लमसम कंप्लीट हो गई पूरी। और इस गाड़ी का ब्रेक भी करने वाले हैं, तो इधर से ब्रेक भी कर देते हैं। अभी ब्रेकों का भी कस्टमर ने बोले हैं, क्योंकि पैड वैड सारे हो गए हैं, घिस गए हैं बिल्कुल 0-0, देख रहे ना। ये MGP के ओरिजिनल पैड मंगाए हैं, थोड़ा कॉस्टली होता है, 2200 के आसपास होता है, पर माल होता है ओरिजिनल, सबसे बड़ी चीज़ है। ब्रेकों का बात है, ठीक है जी। तो ये हम यूज करने वाले हैं। चलो लगाओ भाई।
डिस्क पे एक मार मारेंगे बहुत बेहतरीन करके इस पे। एक एसी फिल्टर बदलते हैं क्योंकि एसी फिल्टर भी गड़बड़ हो गई है इसकी, इतना भी काम करते हैं। निकालो जरा, ये कैसे टेढ़ा हुआ हो गया, सीधा कर दो। हाँ ठीक है, ऑयल नया डाल दिया हमने, सीधा करो। हाँ कूलेंट को नया डाल दिए। एक बार स्टार्ट करो, पूरा इंजन चढ़ा वढ़ा दिए। ठीक है जी, ये कलम पर भी लगाने हैं, बैटरी कलम। न्यूट्रल कर लेना ज़रा। बहुत ही प्यारा साउंड आया है यार, गजब का साउंड आया यार, क्या बात है। ऐसा तो आइडिया नहीं था इतना प्यारा साउंड आ जाएगा यार, गजब गजब। अभी रेस नहीं देना है, गरम करके 3 बार फैन चलाओ क्या। हाँ क्या बात है। बहुत ही ज़्यादा साइलेंट आवाज़ हो गई यार। मैं कहते हैं ना जो बहुत ही ज़्यादा साइलेंट आवाज़, वो सब आवाज़ हो गई साइलेंट। आय है मज़ा ही आ गया। ओहो क्या बात है, बहुत प्यारा साउंड है। काम भी बहुत बेहतरीन हुआ, कंपनी फिटेड वाला। कोई बता ही नहीं सकता बाहर से कि काम हुआ है कैसे, कि कोई हमने लूप पॉइंट ही नहीं छोड़ा जिससे कोई बताए कि भैया इंजन खुला हुआ है या गियर खुला हुआ, कुछ भी नहीं छोड़ा जी। हमने 0-0 फिटिंग करी है। ठीक है जी, अब पंखा चला के एक बार देखते हैं, फिर रेस देंगे, क्योंकि रेस तो अभी दे नहीं सकते ताज़ा ताज़ा, थोड़ा रमा करना ज़रूरी है, तो रमा करते हैं। पंखा एक बार चल गया और कंडीशन ये देखो इंजन की। ठीक है जी, इसको लगाओ ज़रा, डंडे को लगाओ, बंद कर दिया तो बोनट काफ़ी देर से चलेगा। थोड़ा स्लोली रेस दो अब, क्योंकि गर्म पे ही रेस दिया जाता है ना। बस इसको चलाएंगे फिराएंगे। अब किसी तरह का नहीं, स्टीयरिंग गलत एंगल है, ये बात है। हाँ जी, एक एक्सपर्ट मैकेनिक को बैठते हर चीज दिखनी चाहिए, क्या गलत है क्या सही है। तो बिल्कुल 0-0 अंदर कोई आवाज नहीं, कोई आवाज नहीं, बहुत बढ़िया। अंदर से यहाँ से भी कोई आवाज ही नहीं लग रहा है, ऐसे भी नहीं लग रहा है कि गाड़ी स्टार्ट है। देखिए जब मैं बहुत पास में जाऊंगा तो थोड़ा थोड़ा लगेगा कि गाड़ी स्टार्ट है। इतना मधुर साउंड यार कहाँ आता है यार गाड़ियों में, मतलब जो कहते हैं ना एक नंबर का बेहतरीन साउंड वो आया। बहुत ही ज़्यादा साइलेंट हो गई यार गाड़ी, मज़ा ही आ गया गाड़ी के अंदर। हालांकि आवाज़ तो पहले भी नहीं आ रहा था, आवाज़ अभी भी नहीं है, बारिश हो रही है और बारिश की आवाज़ आएगी। मैं ट्रायल लेने जा रहा हूँ, मजबूरी है, बरसात के दिन चल रहे हैं। मतलब यार इतना स्मूथ हो गया है इंजन, देख रहे ना पिकअप। बारिश हो रही है हालांकि रोडों पे, अब बहुत शानदार पिकअप हो गया है। एक अच्छी जो कहते हैं पिकअप होना। 100 भागना कलाकारी नहीं है, 100 कितनी देर में भाग रही है मायने वो रखता है कि आप बहुत ज्यादा हार्ड एक्सीलरेशन करते हैं या नॉर्मल एक्सीलरेशन में ही आपका 100 चला जाता है। मैं बहुत नॉर्मल एक्सीलरेशन कर रहा हूँ। अभी देखो गियर भी चेंज कर दिया मैंने बहुत जल्दी,
फिर भी देखो पिकअप इतना हल्का। अब एक्सीलेटर का कैसे बताएं यार कि बहुत ज़्यादा हल्का है कि नहीं है। ये चक्कर पड़ जाता है एक्सीलेटर का कि आखिर इसको कैसे बताएंगे, है कि नहीं है। आय हाय, वाह जी वाह, क्या बात है, सुपर्ब, बहुत ही शानदार। आज मजे की बात यह है कि बारिश भी आ रही है। ओए होए बारिश में भाई स्पीड लिमिट ही होनी चाहिए, वरना ब्रेक भी जल्दी से लगते नहीं है कि नहीं। तो किसी तरह का कोई चेकिंग या लाइट नहीं, साउंडलेस है गाड़ी। तो ठीक है यार, दिल से थैंक यू यार सब लोगों को। लाइक दिल करे तो सब्सक्राइब यार सोचना ही नहीं है इसमें बिल्कुल ही, ठीक है। और मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए सभी भाई लोगों को दोबारा से दिल से हर बार की तरह राम राम। सुपर्ब यार, सुपर्ब सुपर्ब, मजा आ गया जी। बिल्कुल साउंडलेस, जो कहते हैं ना कि कोई बता ही नहीं सकता गाड़ी की स्टार्ट है। इसीलिए मैंने पहले बोला नहीं। बारिश की हल्की हल्की बूंदें आ रही हैं। गाड़ी में बैठ के नहीं बता सकते कि गाड़ी स्टार्ट है, इतनी स्मूथ हो गई, समझो। इसलिए मैं दिखा रहा हूं, सुन लो यार। थोड़ा सा भी, ये वाला भी थोड़ा वाइब्रेट नहीं कर रहा है, मतलब इतना शांत हो गया गाड़ी। नहीं तो इसकी पत्ती वाइब्रेशन करने लगती है, ये तक भी नहीं कर रहा, मतलब इतना शांत हो गया यार। क्या बात है यार, गाड़ी स्टार्ट है भाई, मतलब सुपर्ब। शीशा देख रहे हो ना, बिल्कुल भी पता नहीं पड़ रहा है, कोई भी किसी तरह का कोई वाइब्रेशन नहीं, कोई वो वाइब्रेशन नहीं। देख रहे ना, बहुत ही शांत स्वभाव, जो कहते नहीं है शांत, कोई किसी तरह का धड़धड़ाहट वड़धड़ाहट नहीं। क्या बात है यार। थैंक यू जी देखने के लिए।